वॉशिंगटन सुंदर प्लेइंग 11 में क्यों ही है अगर उनसे बॉलिंग करवानी ही नहीं है तो? भाई इस टीम के टैक्टिक्स कभी कभी तो समझ ही नहीं आते। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट थर्ड T20 इंटरनेशनल में अभिषेक शर्मा और शिवम दुबे जैसे नॉन रेगुलर बॉलर से बॉलिंग करवाते रहे और वो रन्स खाते रहे, मगर जो आपके पास एक और मेन बॉलर थे लाइनअप में, उन्हें बॉलिंग ही नहीं दी। एक तरफ जहां दुबे ने 3 ओवर्स में 43 रन्स खाए, अभिषेक वाज टेकन फॉर 13 रन्स इन हिज 1 ओवर जो उनको डेथ में दिया गया था। भाई कोई मुझे ये बताए कि अगर सुंदर को बैटर की तरह ही खिलाना था तो हर्षित राणा को ड्रॉप ही क्यों किया? उनको तो आप आजकल बैटर की तरह ही ट्रीट कर रहे हो ना, और साथ साथ 1-2 ओवर्स भी डाल ही देते वो। वैसे सुंदर को देखकर तो ऐसा लगा जैसे गार्डन में हवा खाने के लिए ही आए थे वो। बॉलिंग मिली नहीं और एक इजी सा कैच भी ड्रॉप कर दिया टिम डेविड का, हु लेटर रिप्ड अपार्ट द बॉलर्स। लास्ट मैच में हर्षित बैटेड बिफोर दुबे एंड नाउ पार्ट टाइमर्स बोल्ड बिफोर सुंदर। भाई ये चल क्या रहा है, कोई बताएगा?